السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. اللهم ارزقنا علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، ولا تجعله ملتبسا علينا فنضل. ان شاء الله ہم آج فقہ المیسر کا سبق لیں گے، جس میں ہم نے سابقہ درس میں کتاب الصیام کا آغاز کیا تھا، اور اس میں ہم نے اس کا پہلا باب مکمل کر لیا تھا. آج صفحہ نمبر 8 سے دوسرا باب شروع کر رہے ہیں کہ وہ جائز عذر کہ جن کی وجہ سے رمضان میں روزہ چھوڑنا جائز ہے، اور روزہ توڑنے والی چیزوں کا بیان. یعنی اس میں دو مسئلے ہیں. پہلا مسئلہ جو ہے ان جائز عذروں کا بیان ہے کہ جس میں جن کی وجہ سے روزہ چھوڑا جا سکتا ہے. تو وہ کیا کیا عذر ہیں؟ پہلا جو ہے بیماری اور بڑھاپا. تو اگر مریض ایسا ہو کہ جس کے صحتیاب ہونے کی امید ہو. بیمار دو طرح کے ہوتے ہیں. ایک بیماری وہ ہے کہ جو عارضی ہوتی ہے، کہ جس سے آدمی کو صحتیاب ہونے کی امید ہے، اور انہی کے بارے میں اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، ایام معدودات فمن کان منکم مریضا او علی سفر فعدۃ من ایام اخر، کہ جو تم میں سے بیمار یا سفر پر ہو تو وہ اپنے دنوں کی گنتی دوسرے میں پوری کر دے، یعنی کہ جو چھوڑے ہوئے روزے ہیں دوسرے دنوں میں ان کو پورا کر لے. اور اسی طرح اللہ تعالیٰ کا فرمان، فمن شہد منکم الشہر فلیصمہ، کہ جو تم میں سے اس مہینے کو پالے اس کے روزے رکھے. ومن کان مریضا او علی سفر فعدۃ من ایام اخر، اور جو بیمار ہو یا سفر پہ ہو تو دوسرے دنوں میں گنتی پوری کرے. تو یہ ہے پہلی حالت بیمار کی، کہ جس میں اس کو روزہ چھوڑنے کی اجازت ہے. لیکن اس میں کون سی بیماری مراد ہے؟ ایسی بیماری مراد ہے کہ جس میں واقع ہی روزہ رکھنے میں آدمی کو مشقت ہو. اور اگر ایسی ہلکی پھلکی بیماری ہے، جس طرح کہ نزلہ زکام کھانسی وغیرہ ہوتی ہے، کہ جس میں روزہ رکھنے میں مشقت نہیں ہے، تو ایسی حالت میں روزہ رکھنا ہوگا اور روزہ چھوڑنے کی اجازت نہیں ہوگی. اور بیماری کی دوسری حالت کیا ہے؟ کہ ایسا بیمار جس کو اپنی بیماری سے صحت یاب ہونے کی امید نہ ہو، یا ایسا عاجز آدمی بڑھاپے کی وجہ سے یا کمزوری کی وجہ سے کہ جو روزہ رکھ سکتا ہی نہ ہو. تو ایسے لوگ جو ہیں، جو مستقل بیمار ہیں، جس طرح کے فرد کرو آج کل یعنی کہ ایسے لوگ جو شوگر کے مریض ہوتے ہیں، اور شوگر ان کی بہت ہائی ہوتی ہے، اور روزہ رکھنے میں ان کو بہت مشقت ہے. تو شوگر ایسی بیماریوں میں سے ہے جو تقریباً فی الحال دائمی بیماریوں میں شمار ہوتی ہیں. تو ایسے لوگوں کو پھر کیا ہے کہ وہ روزہ اگر ان کو رکھنے میں بہت مشقت ہوتی ہے تو روزہ نہیں رکھیں گے، اور اس کو قضا بھی نہیں کریں گے، کیونکہ ان کے لیے قضا کرنا بھی ممکن نہیں ہے. تو پھر کیا ہے کہ پھر وہ ہر روزے کے بدلے میں ایک مسکین کو پیٹ بھر کر ایک ٹائم کا کھانا کھلائیں گے. یہاں پر قابل غور بات ہے کہ ہر روزے کے بدلے میں ایک مسکین کو ایک وقت کا، کیونکہ بعض لوگوں کو مغالطہ ہوا ہے کہ وہ دو وقت کے کھانے کا لکھ دیتے ہیں، اور دو وقت کا کھانا نہیں بلکہ ایک وقت کا کھانا ہے ایک مسکین کا ہر روزے کے بدلے میں. وہ چاہیں تو ہر روزے کے بدلے میں ہر روز ہی ایک مسکین کو کھانا کھلا دے، اور چاہیں تو مہینے کے جتنے روزے ہیں 29 یا 30 دن جو ہیں، ان سبھی کا ایک ہی دن جو ہے سبھی اتنے مسکین جمع کر لیے جائیں کہ ان سبھی کو ایک ساتھ ان کا کھانا کھلا دیا جائے، جس طرح کہ انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ وہ ایسا ہی کیا کرتے تھے، کہ جب وہ بوڑھے ہو جاتے ہیں تو فوت ہونے سے تقریباً 2 سال پہلے، جس طرح کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے ذکر کیا یہاں پر آپ کے سامنے، کہ 2 سال تک وہ روزہ نہ رکھ سکے تو ہر دن کے بدلے میں ایک مسکین کو کھانا کھلا دیا کرتے.
और इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला ने भी फरमाते हैं कि यह आयत उन बूढ़े मर्दों औरतों के बारे में है कि जो रोज़ रखने की ताकत न रखते हों, कि वो हर दिन के बदले में एक मिस्कीन को खाना खिलाएं। इसी तरह वो कमज़ोर भी जिसमें रोज़ा रखने की ताकत ना हो, कि ना कि सिर्फ बीमार और बूढ़ा ही, बल्कि बावकात आदमी वैसे ही किसी कमज़ोरी का शिकार हो जाता है, बीमारी की वजह से या किसी और वजह से, और उस कमज़ोर को भी अपनी कमज़ोरी दूर होने की उम्मीद ना हो, तो इसका हुक्म भी इस मुस्तकिल बीमार और बूढ़े का होगा कि वो भी रोज़े छोड़ेगा और बाद में उनको रोज़े को कज़ा करने की भी उसके पास गुंजाइश नहीं है, तो भी हर रोज़ रोज़े के बदले में एक मिस्कीन को खाना खिलाएगा। अब मिस्कीन का खाना कितना है? वैसे तो पेट भरकर है, लेकिन अगर खुश्क राशन देना चाहें तो वो भी दे सकते हैं, और वो क्या है, आधा सा गेहूं है या खजूर या चावल या उस जैसी कोई चीज़। तो ये है जो एक मिस्कीन का खाना है, और इसमें जो हर मुल्क की हर इलाके की जो ग़िज़ा है वही दी जाएगी। और आधे सा की मकदार कितनी है? जो एक सा है उसकी मकदार 2.25 किलो, 2 किलो 40 ग्राम, जिस तरह के शेख इब्न उसैमीन रहमतुल्लाह अलैह ने इस कौल को तरजीह दी है। तो फिर आधा सा कितना होगी, यानी 1 किलो 20 ग्राम या 12.5 ग्राम, इस तरह से करके। तो ये एक मिस्कीन का खाना अगर खुश्क राशन की शक्ल में दिया जाता है, वरना अगर आदमी यानी तैयार खाना भी देना चाहे तो वो भी दे सकता है। और अगर बीमार आदमी, चाहे वो मुस्तकिल बीमार हो या आरजी उसकी बीमारी हो, इस बीमारी में रोज़ा रख सकता हो, रख सकने के माने कि मशक्क़त के साथ उसने रोज़ा रख लिया, तो उसका रोज़ा हो जाएगा, उसको कज़ा करने की ज़रूरत नहीं है। अगरचे मशक्क़त के साथ रोज़ा रखना जो है ये मुस्तहब नहीं है, क्योंकि अल्लाह ताला जिस तरह के अल्लाह ताला चाहता है कि बंदे उसके फ़राइद पूरे करें, इससे ऐसे अल्लाह ताला ये भी चाहता है कि अल्लाह ताला की तरफ से दी हुई रुख्सतें जो हैं उनको भी कबूल किया जाए। और दूसरा सबब जो है रोज़ा छोड़ने का, वो सफ़र है। तो मुसाफिर भी सफ़र की रमज़ान में सफ़र की हालत में रोज़ा छोड़ सकता है और बाद में उसको कज़ा करेगा, जिस तरह के अल्लाह का फ़रमान है, फ़मन काना मिनकुम मरीज़न अव अला सफ़रिन फ़इद्दतु मिन अय्यामिन उखर, और दूसरी आयत में उमन का नमरीदन वाला सफ़रिन, सेम वही चीज़ कि वो दूसरे दिनों में गिनती पूरी करे और रोज़े रख लें। तो मुसाफिर भी अपने छोड़े हुए रोज़े बाद में कज़ा करेगा, और सफ़र की हालत में रोज़ा रखना जायज़ भी है, अगर मशक्क़त हो तो, किसी हद तक थोड़ी मशक्क़त हो, अगर थोड़ी मशक्क़त हो तो रोज़ा रखा भी जा सकता है और रोज़ा छोड़ा भी जा सकता है। क्योंकि जिस तरह के आपके सामने हदीस दी गई है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सफ़र के दौरान रोज़ा रखने के बारे में पूछा गया, तो आप मानते हैं इनशिता फसुम व इनशिता फ़अफ्तर, अगर चाहो तो रोज़ा रखो और चाहो तो रोज़ा इफ्तार कर लो, लेकिन ये उस हालत में है कि जब मशक्क़त ना हो या मामूली मशक्क़त हो, तो उस हालत में रोज़ा रखा भी जा सकता है और छोड़ा भी जा सकता है। अगरचे बाद उलमा का कहना है कि अगर मशक्क़त नहीं है या मामूली किस्म की मशक्क़त है, फिर बेहतर है कि आदमी रोज़ा रख ले, किस लिए, कि ताकि फरीदा अदा हो जाए, और यह भी कि रोगों के साथ रोज़ा रखने में अमूमन जो है आदमी को आसानी रहती है, चाहे जाए के बाद में उसके ऊपर ये फरीदा बाकी रहे और फिर उसको इनके रखने में अब मुश्किल महसूस हो, तो रमज़ान में लोगों के साथ रखने में उसको आसानी रहती है, तो इसलिए अगर उसको रखना आसान लगता हो तो रख सकता है, रखना बल्कि बेहतर है। और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यही सुन्नत है कि आप सफ़र में भी बाद अवकात रोज़े रखते थे, मदीना से चले मक्का के लिए और रोज़े रखते चले आए, हत्ता कि कुदैद नामी जगह है मक्का के करीब मदीना के रस्ते पर, जब यहाँ तक पहुँचते हैं तो यहाँ पर पहुँच कर आपको पता चला कि कुछ लोगों के रोज़ा रखने में मशक्क़त हो रही है, तो फिर आपने असर के बाद लोगों के सामने रोज़ा इफ्तार किया, और ताकि लोग भी आपको देख कर रोज़ा इफ्तार करें। तो जिससे मालूम हुआ कि सफ़र में रोज़ा रखा भी जा सकता है और नहीं भी रखा जा सकता, दोनों तरह जायज़ है, लेकिन अगर मशक्क़त हो तो जिस तरह आगे जिक्र आ रहा है कि उसमें रोज़ा रखना जो है मशक्क़त में रोज़ा रखना मुस्तहब नहीं है।
بلکہ متعین ہے کہ مشقت میں روزہ چھوڑا جائے، اور مشقت نہیں ہے تو پھر جو ہے روزہ رکھ لینا زیادہ بہتر ہے. اور جس طرح انس بن مالک کی حدیث آ رہی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہم سفر کرتے اور ہم میں کوئی روزے سے ہوتا اور کوئی روزے سے نہ ہوتا، اور کوئی بھی کسی کو ملامت نہ کرتا، نہ روزہ رکھنے والا روزہ چھوڑنے والے کو اور نہ روزہ چھوڑنے والا روزہ رکھنے والے کو. لیکن کون سا سفر ہے کہ جس میں روزہ چھوڑنے کی اجازت ہے؟ وہ ایسی مسافت ہے کہ جس کو سفر کہا جاتا ہو. اور فقہا کے ہاں اس کی مقدار مختلف ہے، زیادہ تر فقہا کے ہاں 48 میل جو ہے، جو تقریباً 80 کلومیٹر بنتا ہے، تو بہت سے فقہا کا یہ قول ہے. اگرچہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ، ابن القیم اور شیخ ابن وسیمی رحمۃ اللہ علیہ، ان بعض محقق علماء کا یہ کہنا ہے کہ سفر کو میلوں سے محدود کرنا سنت سے ثابت نہیں ہے، بلکہ قرآن و سنت میں سفر کا لفظ آیا ہے. تو اصل یہ ہے کہ ایسی مسافت جس میں آدمی اپنے آپ کو مسافر سمجھے اور لوگوں کی نظر میں بھی وہ مسافر سمجھا جائے، تو یہ وہ سفر ہے کہ جس میں آدمی کو نماز بھی قصر کرنے کی اجازت ہے اور روزہ بھی چھوڑنے کی اس کو اجازت ہے. تو بات کر رہے تھے کہ مشقت ہو تو روزہ رکھنا، روزہ نہیں رکھنا چاہیے. جیسے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک آدمی کو دیکھا سفر میں کہ اس کے اوپر سایہ کیا ہوا تھا لوگوں نے، تو سخت گرمی کا وقت تھا، تو آپ نے پوچھا کیا معاملہ ہے، تو لوگوں نے بتایا کہ اس نے روزہ رکھا ہوا ہے. تو آپ نے کیا فرمایا؟ لیس من البر الصیام فی السفر، کہ اس طرح کے سفر میں روزہ رکھنا کوئی نیکی کا کام نہیں ہے. تو جس کا معنی کیا ہوا کہ اگر سفر میں مشقت ہو اور مشقت بہت زیادہ ہو، جس طرح کے اس شخص کا حال تھا، تو ایسی حالت میں روزہ نہ رکھنا ہی متعین ہے. اور تیسرا بڑا سبب جو ہے روزہ نہ رکھنے کا یا روزہ چھوڑنے کے اسباب میں سے، روزے کے آدھار میں سے، وہ خواتین کے حوالے سے خاص طور پر حیض و نفاس کا آ جانا. تو اس میں نہ صرف روزہ چھوڑا جائے گا بلکہ روزہ رکھنا جائز ہی نہیں ہے، روزہ رکھنا حرام ہے. اور اگر روزہ رکھ بھی لے تو اس کا روزہ صحیح نہیں ہوگا. اور جس کی دلیل ابو سعید الخدری کی حدیث ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عورت کے بارے میں، علیہ سے اذا حاضت لم تصلی ولم تصوم، کہ عورت جب حیض سے ہوتی ہے تو نہ نماز پڑھتی ہے اور نہ روزہ رکھتی ہے. تو اس میں آپ نے عورت کا اس حالت میں روزہ نہ رکھنے کا بیان کیا ہے. اور اسی طرح ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ فرماتی ہیں کہ جب ان سے روزوں کی یا نماز کی قضاء کے بارے میں پوچھا گیا، تو انہوں نے فرمایا کانوا یصیبون ذلک فنؤمر بقضاء الصوم ولا نؤمر بقضاء الصلاة، کہ ہم کو حیض آتا تھا تو ہم اس حالت میں ہمیں روزہ قضا کرنے کا ہمیں حکم دیا جاتا تھا، اور لیکن نماز کو قضا کرنے کا حکم نہیں دیا جاتا تھا. تو جسے پتہ چلا کہ اس حالت میں عورت روزہ نہیں رکھے گی، اور کہ اگر رکھا ہوا روزہ ہے، روزہ رکھا پہلے سے اور حیض آ جاتا ہے، چاہے وہ افطاری سے چند لمحات پہلے بھی کیوں نہ ہو، تو اس سے روزہ ٹوٹ جائے گا اور بعد میں اس کو قضا کرنا ہوگا. اور چوتھا سبب جو ہے، جو روزے کے آدھار میں سے ہے روزہ نہ رکھنے کے، وہ حمل اور رضاعت ہے. کہ اگر عورت حمل سے ہو یا دودھ پلاتی ہو اور اسے اپنے بارے میں، اپنے بچے کے بارے میں خطرہ محسوس ہو، یعنی خطرہ محسوس ہونے کا معنی کہ اس کو خود بہت زیادہ کمزوری کا احساس ہوتا ہو، روزہ رکھ کر دودھ بھی پلانا ہے یا حمل سے ہے، اور تکلیف ہوتی ہو، مشقت ہوتی ہو، یا بچے کے حوالے سے مشکل ہوتی ہو کہ اس کو جتنی دودھ کی ضرورت ہے اتنا دودھ اس کو نہ ملتا ہو، یا حاملہ عورت کے بچے کے لیے کوئی نقصان، یعنی کہ روزے کی وجہ سے نقصان ہو سکتا ہو، تو ایسی حالت میں حاملہ عورت بھی روزہ چھوڑ سکتی ہے، چھوڑے گی اور بعد میں ان کو قضا کرے گی. جس کی دلیل رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، ان اللہ وضع عن المسافر شطر الصلاۃ والصوم، کہ اللہ تعالیٰ نے مسافر سے نماز اور روزے کا ایک حصہ کم کر دیا ہے. وعن الحبل والمرضع والصوم، اور حاملہ اور دودھ پلانے والی عورت سے جو ہے وہ روزہ یعنی کم کر دیا ہے، اور کم کرنے کا معنی کہ اس کو یعنی چھوڑنے کی اجازت دی اور بعد میں ان کو قضا کرنے کا حکم دیا. اور اگر عورت کو اپنے آپ پر نہیں لیکن صرف بچے کی وجہ سے روزہ چھوڑنا پڑتا ہے، اس پر بعض علماء کہتے ہیں کہ عورت روزہ چھوڑے گی اور بعد میں قضا دے گی اور ساتھ ہی فدیہ بھی دے گی،
हर रोज़े के साथ फ़दिया भी देगी, लेकिन हकीकत में जो दलील है वो सिर्फ़ और सिर्फ जो है कुरानी कुरान व हदीस में जो आता है वो सिर्फ़ कज़ा का हुक्म आता है। अगरचे इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला के बारे में आता है कि उन्होंने कहा है कि वलमुर्दे वलहुबला इज़ा खाफत अला औलादिहिमा अफ्तरता व अतअमता, कि अगर दूध पिलाने वाली और हामला औरत को अपने बेटे पर बच्चे पर ख़तरा हो महसूस हो तो वो इफ्तार करेंगी रोज़ा और खाना खिलाएंगी, लेकिन जो सही है वो ये है कि वो कज़ा करेंगी और सिर्फ़ कज़ा ही करेंगी, कज़ा के साथ खाना खिलाने की ज़रूरत नहीं होगी। ये है जो इस मसले पे राज कौल है। तो ये है खुलासा कि जिन असबाब की वजह से रोज़ा छोड़ा जा सकता है वो चार सबब हैं, सफ़र है, बीमारी है, हैज़ व निफास है, और हमल या यानी इरदाद की वजह से औरत को अपने ऊपर या बच्चे के ऊपर किस तरह के नुकसान का ख़तरा है। ये चार बड़े असबाब हैं रोज़ा छोड़ने के। और दूसरा मसला इसबाब का हमारा ये है कि रोज़ा तोड़ने वाली चीज़ें कौन कौन सी हैं। तो वो चीज़ें जिनसे रोज़ा बातिल हो जाता है, टूट जाता है, वो दर्ज ज़ैल हैं कि जानबूझकर खाना पीना, जो हम सभी को मालूम है जिस तरह के अल्लाह का फरमान है, वकुलु वशरबू हत्ता यतबय्यन लकुमुल खैतुल अबयदु मिनल खैतुल अस्वदी मिनल फजर, कि खाओ पियो जब तक तुम पर सुबह की सफ़ेद धारी रात की स्याह धारी से वाज़े ना हो जाए, और फिर रोज़े को रात होने तक मुकम्मल करो, सुमातिमु सियाम इलल्लैल। तो इससे मालूम हुआ कि खाना पीना एक सबसे बड़ी वो चीज़ है कि जो रोज़ा तोड़ने वाली है। तो रोज़ा फजर तुलू होने से लेकर सूर्य ग़ुरूब होने तक ये पाबंदी है। अगर आदमी भूल कर खा पी ले तो उसमें अल्लाह ने इजाज़त दी है, जिस तरह कि आपका फरमान है, मन नसिया वहुआ सा फ अकल अव शरीब फलयुतिम सौमहू फ इन्नमा अतअमहुल्लाहु वसक़ा, कि जो भूल कर खा पी ले तो वो अपना रोज़ा पूरा करे क्योंकि उसको अल्लाह ने खिलाया पिलाया है। और इसी तरह रोज़े के खाने पीने के हवाले से हर वो चीज़ इसमें शामिल है कि जो खाने पीने के माने में हो। खाने पीने ही की तरह हर वो चीज़ शामिल है इसमें कि जो खाने पीने के माने में हो। खाने पीने के माने में होने का माना कि हर वो चीज़ जिससे इंसान को ग़िज़ाइत हासिल होती हो, चाहे वो कोई ड्रिप हो इंजेक्शन की शक्ल में या कोई और चीज़ हो, तो हर वो चीज़ जो मेदे तक पहुंचती हो, पेट तक जाती हो और आदमी को उससे ग़िज़ाइत हासिल होती हो, चाहे रगों में पहुंचती हो लेकिन ग़िज़ाइत हासिल होती हो, तो हर उस चीज़ से रोज़ा टूट जाता है। और दूसरी चीज़ रोज़ा तोड़ने वाली क्या है, वो हम बिस्तरी करना है, इस अमल से बेइत्तेफ़ाक़ रोज़ा टूट जाएगा। और जिस आदमी रोज़े की हालत में ये काम किया उसको तीन चीज़ें करना होंगी। सबसे पहले अल्लाह से तौबा इस्तिग़फ़ार करना है क्योंकि बहुत बड़ा गुनाह है रोज़े को तोड़ना, और दूसरा उस रोज़े को क़ज़ा करना है बाद में, और तीसरा उसका कफ़ारा देना है। तो इस चीज़ का कफ़ारा क्या है हम बिस्तरी से रोज़ा तोड़ने का, वो ग़ुलाम आज़ाद करना है अगर ग़ुलाम पाए जाते हों, और अगर ग़ुलाम नहीं है तो फिर या उसके ख़रीदने की ताकत नहीं तो फिर 2 महीने के मुसलसल रोज़े रखना है। और अगर 2 महीने के मुसलसल रोज़े रखने की ताकत भी ना हो तो फिर 60 मिसकीनों को खाना खिलाना है, जिसके दलील आपके सामने लंबी हदीस दी गई है कि अबू हुरैरा फरमाते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हम बैठे हुए थे, तो एक आदमी आता है और कहता है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं हलाक हो गया। आप फरमाते हैं कि किस वजह से हलाक हुए, क्या हुआ? तो उसने अपना वाक़या बताया कि मैंने रोज़े के आदमी हम बिस्तरी कर बैठा हूँ। तो आप मैं क्या तुम ग़ुलाम आज़ाद कर सकते हो? उसने कहा नहीं। आप मैं क्या तुम 2 माह के मुसलसल रोज़े रख सकते हो? उसने कहा नहीं। फिर आप मैं क्या तुम 60 मिसकीनों को खाना खिला सकते हो? उसने कहा ये भी नहीं कर सकता। तो उसके बाद कहते कि थोड़ी देर इंतज़ार किया तो क्या होता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक बड़ा थैला लाया जाता है खजूरों का। तो आप फरमाते हैं कि ये लो और जाके इसको सदका कर दो अपनी तरफ से, यानी कफ़ारे के तौर पर। तो आदमी कहता है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या अपने से ज़्यादा किसी फ़कीर पर? अल्लाह की कसम मदीना के 2 मैदानों के दरमियान यानी कि मुझसे ज़्यादा कोई फ़कीर नहीं है। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कराए, आप हंसे, हत्ता कि आप सरसम की दाढ़ें जो है ज़ाहिर हुई, और मां के जाओ और इसको अपने घर वालों को खिला दो।
इस हदीस में जिस तरह के हमें हुक्म भी मालूम हो रहा है कि आदमी अगर ये काम कर बैठे रोज़े की हालत में तो उसको क्या करना है, उसके साथ साथ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अजीम अखलाक व किरदार का एक बहुत बड़ा पहलू नज़र आता है कि शख्स जो कि परेशान हाल आया था और चाहता था कि उसे कोई रास्ता मिले अपने इस गुनाह को बख्शवाने का, इस गुनाह का कफ़ारा अदा करने का, तो उस पर चे जाए कि उसके ऊपर बहुत बड़ा कोई ऐसी चीज़ पड़ती जो उसके लिए मुश्किल होती, बल्कि उसको जो है यानी कि मज़ीद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से उसके उसके लिए उसके घर वालों के लिए बल्कि एक यानी कि खुराक का यानी उस आप सल्लल्लाहु अलैहि उसके लिए इंतज़ाम कर देते हैं, इंतज़ाम हो जाता है। तो ये है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अज़ीम अखलाक व किरदार के जो आज के दानियों को अपनाने की ज़रूरत है दावत के मैदान में, कि जब इस तरह के लोग जो मजबूर हाल हों और इस तरह की कैफियत हो तो उनके साथ हमें किस तरह से रवैया करना चाहिए। इसी सोबत के या जमा के ही हुक्म में है कि अगर कोई अपने इख्तियार से मनी निकालता है जमा के अलावा भी, तो बोसो किनार करने से, छूने से या मुश्तनी से, किसी भी इस तरह के अमल से मनी का निकालना, उससे भी रोज़ा बातिल हो जाता है, क्योंकि ये वो शहवत है कि जिसको रोज़े की हालत में छोड़ने का हुक्म दिया गया है। यदा तआम हो व शराब हो व शहवत हो मिन अजली, जैसा कि अल्लाह तआला हदीस कुदसी में कि बंदा मेरी खातर अपना खाना पीना और अपनी शहवत के काम छोड़ता है, तो इसलिए यानी कि शहवत का काम भी रोज़ा की हालत में यानी कि उसके मुनाफी है, लेकिन इससे सिर्फ रोज़ा टूटेगा, उसको बाद में कज़ा करना होगा, लेकिन उसमें कफ़ारा जो जमा का कफ़ारा है वो देने की ज़रूरत नहीं है। और अगर यही मनी का अखराज एहतराम के शक्ल में हो जाए सोए हुए, जो इंसान के इख्तियार के बग़ैर है, तो ऐसी हालत में ना इंसान पर कफ़ारा है ना कदा है, बल्कि रोज़ा उसका सही है और रोज़ा मुकम्मल करेगा। और तीसरी चीज़ कि जिससे रोज़ा टूट जाता है वो जानबूझकर क़ाय करना है, जानबूझकर क़ाय करना, कि जिसके बारे में आपका फ़रमान है मन ज़रअहुल क़ैउ फ़लैसा अलैहि क़ज़ा वमन इस्तक़ा अमदन फ़लियक़्ज़ी, कि जिसको क़ै आ गई यानी कि फितरी तौर पर तबी तौर पर खुद ने उसने नहीं की तो उस पर कदा नहीं है, उसको रोज़ा कदा करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन जो जानबूझ कर क़ै करता है उसे कदा करना होगी। और जानबूझ कर क़ै करने का माना कोई चीज़ सूंघना, ऐसी कोई चीज़ देखना कि जिससे क़ै आ सकती हो, या गले में उंगली डालना, कोई ऐसा कि कोई भी काम करना कि जिससे क़ै आए, तो ये जानबूझ कर है। अगर ऐसा करता है तो ऐसा करने से रोज़ा टूट जाता है, उसको कदा देना होगी। और चौथा सबब जो कि रोज़ा टूटने का है, जिसमें उलमा का इख्तलाफ है अगरचे, वो हिजामा है। हिजामा जिसको हमारे यहाँ सिंगल गाना भी कहते हैं, तो इस हिजामे से, इसके बारे में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, जिस तरह के अबू दाऊद वगैरह की सही हदीस है कि अफ्तर अल हाजिमु वल महजूम, के हिजामा करने वाला भी और जिसका हिजामा किया जाता है दोनों का रोज़ा टूट जाता है। और हिजामा जिसने जो करवाने वाला है उसका तो इसलिए टूटा क्योंकि एक बड़ी मकदार में खून निकला, लेकिन जो करने वाला है उसका क्यों टूटा, कि सबका ज़मानों में खून निकालने के लिए हिजामा करते हुए वो सींग नमा कोई चीज़ लगाई जाती थी और हिजामा करने वाला उससे सांस से खून को खींचता था। और उलमा फरमाते हैं कि मुमकिन है उस वजह से उसके गले में कोई खून जाने का ख़तरा है, और इसलिए उसके रोज़े को तोड़ने का यानी कि हुक्म दिया गया, उसका रोज़ा टूटने का। लेकिन मौजूदा दौर में यानी कि उसकी जगह पर ऐसे आलात और इस तरह की चीज़ें आ चुकी हैं कि जिसमें हिजामा करने वाले को यानी कि सांस से खींचने की ज़रूरत नहीं पड़ती, मुंह से खींचने की ज़रूरत नहीं पड़ती, तो फिर इसका मतलब है कि उसका रोज़ा भी नहीं टूटता, उसके रोज़े पर भी उसका कोई असर नहीं है। तो हिजामा करने से रोज़ा टूट जाता है, और हिजामा करने के हुक्म में ही जो है वो क्या है कि यानी कि हिजामे के अलावा अगर किसी रग से खून निकालना हो और बड़ी मकदार में खून निकाला हो, या खून अतिया के तौर पर दिया गया हो, ब्लड बैंक वगैरह में खून जो है अतिया के तौर पर देना किसी मरीज पेशेंट को, तो उससे भी रोज़ा टूट जाता है, क्योंकि हिजामा में रोज़ा टूटने की उलमा ने हिकमत बयान की है कि उसमें जो रोज़ेदार को कमज़ोरी होती है एक बड़ी मकदार में खून निकलने की वजह से।
इसका माना ये हुआ कि अगर थोड़ी मकदार में खून निकाला जाता है तो उसका हृदय पर कोई असर नहीं है। इस तरह के बाद औकात मेडिकल टेस्ट करवाने के लिए थोड़ी मकदार में 50 मिली 100 मिली तक इस तरह से खून निकाला जाता है तो उसका उस खून निकलने का कोई असर नहीं है। इसी तरह अगर चोट लगने से, नकसीर फूटने से, दांत उखड़ा को दांत ऐसी कुछ चीज ऐसे ऐसे भी नहीं कि खून निकलने से रोदे पर कोई असर नहीं पड़ता तो ये हुक्म हिजामा के लिए ख़ास है, या जो चीज़ हिजामा के मानी में है कि खून देना, खून निकलवाना तो और बड़ी मकदार में निकलवाना तो उसमें उससे रोज़ा टूटता है। पांचवी चीज़ जिससे रोज़ा टूटता है वो हैद व निफास का खून निकलना है या हैद व निफास का आना है। तो औरत को जब भी हैद व निफास आएगा, जिसे हमने जिक्र किया है कि चाहे नफ्तारी से चंद लम्हात भी पहले क्यों ना हो, उससे उसका रोज़ा टूट जाएगा, जिस तरह कि आपका फरमान है अलैसा इज़ा हादत लम तुसल्ली व लम तसुम। और छठा सबब जो है वो इफ्तार की नियत करना है कि आदमी बाद औकात किसी वजह से रोज़ा तोड़ने की या रोज़ा छोड़ने की नियत कर लेता है कि मैं अब रोज़ा ख़त्म करता हूँ। तो नियत को शक नहीं कि रोज़ा नियत सबसे अहम चीज़ है जिस पर आमाल का दारो मदार है और रोज़े के अरकान में से जिस तरह हमने जिक्र किया था। तो अगर आदमी नियत कर लेता है रोज़ा तोड़ने की कि मैं रोज़ा तोड़ दिया, मैंने ख़त्म कर दिया, तो उससे उसका रोज़ा ख़त्म हो जाएगा। और इसलिए नियत करना रोज़ा तोड़ने की बगैर किसी उज़र के जायज़ नहीं है। आपको अगर वाकई कोई उज़र हो कि जिससे आदमी को रोज़ा तोड़ने की ज़रूरत यानी कि पेश आई है तो उस वक्त की जा सकती नियत, वरना असल यह है कि नियत करना सही नहीं है। सातवां सबब जो है मुर्तद होना। अगर कोई रोज़ा रखा हुआ है लेकिन मुर्तद हो जाता है, कोई ऐसी बात कहता है, कोई ऐसा अमल करता है या जानबूझकर कहता है कि मैं दीन इस्लाम से खारिज होता हूँ, मैं फ़लां दीन को कबूल करता हूँ, तो कोई भी ऐसा काम या किसी बड़े शिर्क का इर्तिकाब करता है, गैरुल्लाह को पुकारने जैसा, गैरुल्लाह की नज़र न्याज देने जैसा, और गैरुल्लाह के बारे में इस बात का अकीदा रखना कि वो मुश्किल कुशा हाजत रवा हैं, कोई भी ऐसी चीज़ें जो अल्लाह के ज़ात के लिए ख़ास हैं, अल्लाह के सिवा किसी और को दे देना, ये बड़ा शिर्क कि जिसके करने से अल्लाह ताला क्या मानता है, ला इन अशरक तले अहबातन अमलुक, कि अगर आप शिर्क करोगे तो तुम्हारे आमाल बर्बाद किए जाएंगे। तो इसलिए यानी कि मुर्तद होने से भी बाद उलमा के नज़दीक रोज़ा या जो भी इबादत है वो आदमी की टूट जाती है। वजू किया हुआ है, मुर्तद हो गया, उन उलमा के नज़दीक वजू टूट जाता है। और ऐसे कोई भी इबादत, लेकिन बादू से उलमा कहते हैं नहीं कि मुर्तद होने से अमल तब बर्बाद होता है जब आदमी उसी मुर्तद हालत में मरे, उसकी मौत भी उसी मुर्तद हालत में आए। क्योंकि अल्लाह ताला सूरत बकरा में क्या फरमाया है, फ़मन यर्तद मिनकुम अन दीनिही फयमुत वहु काफिर, कि जो तुम में से मुर्तद होता अपने दीन से और इस हालत में मरे कि वो काफिर ही हो, मुर्तद ही हो, हाँ इनके अमल बर्बाद होते हैं। और अल्लाह आलम इस मसले पर जो राजे कौल है वो यही मालूम होता है कि सिर्फ मुर्तद होकर आदमी, अगर मुर्तद होने के बाद दोबारा फिर से वक्ती फौरी तौर पर इस्लाम की तरफ लौट आया, या उसने कोई ऐसी बात कही कि जो इस्लाम से खारिज करने वाली है, या कोई ऐसा काम किया और उससे फौरी तौर पर तौबा तायब हो गया, तो उसका रोज़ा सही है, उससे इबादत ख़त्म नहीं होती। और इसीलिए सहाबा इकराम के बारे में इब्न हजर रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं सहाबी की तारीफ़ में, कि सहाबी की तारीफ़ क्या है कि सहाबी वो शख्स है कि जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाया और फिर उसकी मौत ईमान की हालत में हुई, अगरचे वो दरमियान में इन मुर्तद भी हो गया हो, तो ये है सहाबी। तो इसलिए बात कर रहे थे कि यानी कि अल्लाह आलम इस मसले पर जो राजे कौल ये मालूम होता है कि अगर मुर्तद होने के बाद आदमी दीन की तरफ, इस्लाम की तरफ लौट आता है, तौबा तायब हो जाता है, तो उसकी इबादत, उसका अमल बर्बाद नहीं होता। और उसके बाद तीसरा बाब हमारे पास, तो ये दो चीज़ें थी हमारी पढ़ी दूसरे बाब में कि किन चीज़ों से, कौन से आज़ार हैं रोज़ा छोड़ने के और कौन सी वो चीज़ें हैं कि जिनसे रोज़ा टूटता है। अच्छा, इस मौजू में मौजूदा असर हाज़र में बहुत से ऐसे मसाइल हैं कि जो नए नई चीज़ें हैं रोज़ा टूटने के हवाले से, कि जिस तरह बाद औक़ात दिल के मरीज़ को ज़बान के नीचे टेबलेट रखना पड़ती है
या शुगर के लिए इंसुलिन का इंजेक्शन लेना पड़ता है, इस तरह की और कई चीज़ें हैं। बाद अवकात किसी की एंडोस्कोपी होती है मैदे की या उसके यानी कि अंतड़ियों की, इस तरह की बात चीज़ें। तो क्या इन चीज़ों से रोज़ा टूटता है? उसमें जो बुनियादी कायदा कुलिया ये है कि अगर कोई ऐसी चीज़ जिस्म के अंदर जाती है कि जिससे जिस्म को गिदायत हासिल होती हो, जिस तरह के ड्रिप वगैरह है ग्लूकोज की, इस तरह की चीज़ें, तो अगर जिस्म के अंदर कोई ऐसी चीज़ जाती है किसी भी अंदाज से, तो उससे रोज़ा टूटेगा। लेकिन अगर सिर्फ और सिर्फ वो इलाज है, जिस तरह के आमतौर पर बुखार के तकलीफ के इंजेक्शन होते हैं, तो उन चीज़ों से रोज़ा नहीं टूटता। इसी तरह इंसुलिन के इंजेक्शन है, उससे भी चूंकि कोई गजाई उससे नहीं मिल रही, उससे भी रोज़ा नहीं टूटता। दिल का मरीज जबान के नीचे जो टेबलेट रखता है, उससे भी उसको गजाई नहीं मिल रही, वो सिर्फ उसके एक इलाज के तौर पर वो चीज़ हो रही है, तो उससे भी रोज़ा नहीं टूटता। इसके अलावा आँख में, नाक में कतरे डालना या कान में कतरे डालना, क्या इनसे भी रोज़े के ऊपर असर होता है? हाँ, तो नाक के कतरों के हवाले से ये है कि नाक और मुंह में अगर कोई चीज़ ली जाए, चाहे कुछ भी क्यों ना हो, कि जो मैदे तक पहुँच सकती हो, वो रोज़े को तोड़ने का जरिया बनती है। लेकिन आँख जो है, उसके बारे में मेडिकल रिसर्च जो है वो ये है कि आँख का मैदे के साथ कोई ताल्लुक नहीं है। और इसी तरह कान का भी, अगरचे बाद औकात इंसान आँख या कान के खतरे को मुकर है, उसकी कड़ा उसका जायका या किसी हद तक उसको महसूस हो, लेकिन वो एहसास सिर्फ जिल्द के अंदर होता है। लेकिन मेडिकली तौर पर आँख से या कान से हल्क में कोई चीज़ जाने का कोई रास्ता नहीं है। हाँ, रास्ता है तो मुंह और नाक से है कि जहाँ से चीज़ हल्क में जाती है और मैदे पहुँचती है। तो इसलिए आँख के कतरे या नाक के कतरे, अपने आँख के और कानों के कतरे, इन चीज़ों का रोज़े पर कोई असर नहीं है। हाँ, नाक के कतरे जो हैं, अगर वो कतरा ऐसा हो कि जो गले तक पहुँचे और गले के नीचे उतरने का ख़तरा हो, तो फिर उससे रोज़ा टूटेगा। जिस तरह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है रोज़े की हालत में नाक में पानी डालते हुए उसमें मुबालगा से मना किया, ताकि कहीं ऐसा ना हो कि पानी जो है वो नीचे उतर जाए। एक चीज़, दूसरी चीज़ कि रोज़ा टूटने के लिए बुनियादी चीज़ क्या है कि इन चीज़ों का इल्म हो, पता हो कि इससे रोज़ा टूटता है। अगर किसी को पता नहीं कि इस चीज़ से रोज़ा टूट जाता है, लाइल्मी और जहालत की वजह से उसने वो काम कर लिया, तो अल्लाह ताला का फरमान क्या है? रब्बाना ला तुआखिदना इन नसीना अव अख्ताना। तो ख़ता क्या है? वो जहालत है, और नसीयान क्या है? वो लाइल्मी है। और दोनों में फ़र्क क्या है? फ़र्क ये है कि ख़ता के मानी किसी चीज़ का पता ही नहीं, उस चीज़ का इल्म नहीं, और निसियान भूलना ये है कि आदमी को इल्म तो है लेकिन उसको याद नहीं रहा। तो इसलिए रोज़ा तोड़ने के लिए जितनी भी चीज़ों का जिक्र हुआ है, चाहे वो खाना पीना हो या खाने पीने के माने में हो या सोबत का मामला हो, हत्ता कि सोबत का मामला भी क्यों ना हो, अगर किसी को इन चीज़ों का इल्म नहीं है कि इससे रोज़ा टूटता है, तो उलमा के सही कौल के मुताबिक उसको रोज़ा सही है, उससे रोज़ा नहीं टूटेगा। अगर कोई आदमी इन चीज़ों में से कोई चीज़ भूल कर कर बैठा, उसको याद नहीं रहा कि मैं रोज़े से हूँ, तो तब भी उसका रोज़ा नहीं टूटेगा, जिस तरह के हमने वो हदीस बयान की है। तो उसके बाद तीसरा बाब, बल्कि टाइम तो मुकम्मल हो चुका है। हाँ जी, चलिए इस पर इक्तफा करते हैं। जी हाँ, हाँ सवालात अगर किसी के हैं तो वो हाथ खड़ा कर सकते हैं। जी हाँ, अस्सलाम वालेकुम। मेरी भांजी पिछले साल प्रेग्नेंट थी, इस वजह से रोजे नहीं रख सकी, जबकि अब वो भी बच्ची को फीड करवाती है, इसलिए कजा रोजे नहीं रख पा रही है क्योंकि उसकी कमजोरी होती है। इस सिलसिले में उसको क्या करना चाहिए? मेहरबानी फरमाकर रहनुमाई फरमाए। जी, सवाल आया है कि कोई औरत है कि जो पिछले साल प्रेगनेंसी की वजह से रोज़े नहीं रख सकी और उसके बाद अभी दूध पिला रही है, तो अब भी रोज़े नहीं रख सकी। और ये सिर्फ उसके साथ नहीं बल्कि बहुत सी ख़वातीन के साथ ये मसला रहता है कि प्रेगनेंसी की हालत में भी, हमल की हालत में भी रोज़ा रखना मुश्किल होता है, नहीं रख सकती। फिर उसके बाद जो है दूध पिलाने का मरहला रहता है, तो फिर उनको क्या करना चाहिए? इसलिए अपने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला के यहाँ पर हम कहेंगे कि उनका कौल यहाँ पर फिर आता है कि उन्होंने जो कहा है कि वो फिर रोज़े रखने के बजाय सिर्फ खाना खिला दे।
لیکن ہم کہیں گے کہ احادیث کی یا قرآن کی روح سے تو یہ قضا ہے، ان کو چاہیے کہ قضا کریں اور جب بھی ان کے لیے ممکن ہو، یعنی فرض کرو اگر ایک رمضان گزر بھی گیا، اگلے رمضان کے بعد بھی ایسے لوگوں کو قضا کرنے میں کوئی حرج کی بات نہیں۔ ہم روزوں کے قضا کے مسائل میں بیان کریں گے کہ اصل تو یہ ہے کہ روزہ اگر کسی نے چھوڑا ہے یا چھوڑنا پڑا ہے تو اس کو رمضان کے آنے سے پہلے پہلے اس کو قضا کر لے، جس طرح کہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کا حدیث ہے۔ لیکن اگر کوئی مجبوری ہو کہ جس وجہ سے رمضان سے پہلے قضا نہ کر سکے، تو اس کو رمضان کے بعد بھی کسی وقت قضا کیا جا سکتا ہے، اور صرف قضا ہی کرنا ہوگا اور قضا کے ساتھ کسی اور کھانا وغیرہ کھلانے کی ضرورت نہیں، جس طرح کے بعض علماء کا کہنا ہے۔ تو اس طرح کی حالتوں میں ہم کہیں گے کہ اس کے لیے جب بھی ممکن ہو، چاہے ایک سال بعد، دو سال بعد، جب بھی اس کے لیے ممکن ہو وہ روزوں کو قضا کر لے۔ اور دیکھے، یعنی بعض اوقات سردی کے دنوں میں جب چھوٹے دن ہوتے ہیں تو اس وقت ایسی چیزیں یعنی کی جا سکتی ہیں، کوئی زیادہ مشکل نہیں ہوتی۔ ہاں، گرمی کے لمبے دنوں میں واقعی مشقت ہوتی ہے اور مشکل ہوتی ہے، لیکن سردی کے چھوٹے دنوں میں اور ٹھنڈک کا وقت ہوتا ہے تو اس وقت اس طرح کی چیزیں کرنا آسان ہوتی ہیں۔ انسولین میں جہاں تک ہماری معلومات ہے، اس میں طاقت نہیں ملتی، وہ صرف جو ہے وہ شوگر کی۔ ماشاءاللہ، آپ کا سوال بہت اچھا اور غیر موقع پر ہے کہ کیا وجہ ہے کہ ناک کا قطرہ جو ہے بعض اوقات، اکثر اوقات بلکہ اس میں طاقت کے کوئی پہلو نہیں ہوتا، اور اسی طرح انسولین میں۔ تو اگر یہی بات ہے تو پھر ناک کے قطرے سے روزہ کیوں ٹوٹتا ہے اور انسولین سے کیوں نہیں ٹوٹا؟ اس کو علماء نے فرق یہ کیا ہے کہ ناک کا قطرہ معدے میں جا رہا ہے، ناک کا قطرہ جو ہے وہ معدے میں جا رہا ہے، تو اگرچہ اس میں غذائیت نہ بھی ہو، حتیٰ کہ علماء نے، فقہا نے یہ بھی کہا ہے کہ اگر کوئی چھوٹا سا پتھر بھی نگل لیتا ہے، اب پتھر جو ہے کوئی اس میں غذائیت نہیں ہے، اور جان بوجھ کر کے دھواں جو ہے، کوئی آدمی دھواں جو ہے اس کو ناک سے کھینچتا ہے، تو تب بھی اس کا روزہ ٹوٹ جاتا، حالانکہ دھوئیں کے اندر کوئی غذائیت نہیں ہے۔ تو اس میں روزہ کیوں ٹوٹ رہا ہے؟ اس کی علت، اس کی وجہ یہ بیان کرتے ہیں کیونکہ یہ چیزیں معدے میں جا رہی ہیں، جبکہ انسولین کا جو انجیکشن وغیرہ یا کوئی کسی یعنی کہ درد تکلیف کا جو انجیکشن ہے وہ صرف رگوں کے اندر ہے، اس کا معدے کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ تو اس لیے علماء نے فرق کیا ہے ان چیزوں کا جو معدے میں جا رہی ہیں، اور ان چیزوں کا جو معدے میں نہیں جا رہی بلکہ صرف رگوں کے اندر یا جسم کے اندر ہی کہیں وہ وہاں پر یعنی رک رہی ہیں۔ بارک اللہ فیک۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی ہاں، میں اس لیے ابھی ذکر کیا اس مسئلے کا کہ بعض علماء تو کہتے ہیں کہ جس طرح کہ ابن عباس کا قول ہے فدیہ دینے پر اکتفا کر لے، لیکن دوسرے علماء کہتے ہیں اللہ تعالیٰ نے چونکہ قرآن میں قضا کا حکم دیا ہے، فائدت من ایام اخر، اور دودھ پلانے والی حاملہ عورت بھی بیمار یا مسافر کی حکم میں ہے، تو اس لیے ان کو بھی یعنی قضا ہی کرنا ہوگی۔ تو لیکن جس طرح آپ بتا رہی ہیں کہ اگر فرض کرو، ہم اگر تصور کریں کوئی ایسی عورت کا کہ جس کو موقع ملتا ہی نہ ہو، اور کسی حد تک کہ چھوٹے سردی کے دنوں میں بھی اس کے لیے روزہ رکھنا بہت مشکل ہو، پھر ہم کہہ سکتے ہیں کہ پھر اس کے لیے فدیہ دینے کے سوا کوئی دوسرا اس کے پاس راستہ نہیں ہے۔ لیکن اگر کسی عورت کو موقع مل سکتا ہو چھوٹے دنوں میں، سردی کے دنوں میں روزہ رکھنے کا، قضا کرنے کا، چاہے کبھی بھی ہو، چاہے کئی سال کے بعد بھی کیوں نہ ہو، تو حتی الامکان کوشش کرنا چاہیے کہ قضا کرے۔ لیکن جس کو قضا کرنے کا موقع نہ مل سکتا ہو کبھی بھی، یعنی اس کی طبیعت اس بات کو گوارا نہ کر سکتی، برداشت نہ کر سکتی ہو، تو پھر ہم اس کو کہہ سکتے ہیں کہ وہ پھر فدیہ دے دے، کیونکہ اس کے پاس اس کے سوا کوئی دوسرا راستہ نہیں ہے۔ بارک اللہ فیکم۔ ٹھیک ہے، انشاءاللہ۔ بارک اللہ فیکم، جزاکم اللہ خیر۔ اور میں چاہتا ہوں کہ آپ کو پی ڈی ایف فائل جو دی گئی ہے اس کو تھوڑا اگر آپ پڑھ لیا کریں، کیونکہ ہم چاہیں گے کہ ان مسائل کو آگے تھوڑا مختصر انداز سے چلے چلیں تاکہ کورس کو مکمل کر سکیں، کیونکہ ہمارے پاس ابھی صرف ایک مہینہ باقی ہے، ایک مہینے کچھ دن، اور کورس ہمارا کافی باقی ہے۔ تو ہم چاہیں گے اگر آپ مطالعہ کر لیں تو، تاکہ ہم آپ کو یعنی کہ مختصر انداز سے یہ چیزیں بتاتے ہوئے ہم اپنے کورس کو مکمل کر سکیں۔ بارک اللہ فیکم، جزاکم اللہ خیر۔